يفقهوا قولي. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا عليم. اللهم فقهنا في الدين، اللهم قوينا في الدين، رب زدنا علما. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة يوسف سورة نمبر 12 آيات نمبر 58 تک ہماری آیتیں مکمل ہو چکی تھی اور ہم نے دیکھا تھا کہ بادشاہ نے خواب دیکھا. خواب میں دیکھا کہ سات جو دبلی گائے ہیں سات موٹی گائے کو کیا کر رہی ہے، کھا رہی ہیں. اور پھر انہوں نے دیکھا سات سبز بالیاں ہیں اور سات کیسی ہیں، سوکھی بالیاں ہیں نا. تو انہوں نے پھر وہ جو خواب پوچھا تو وہ ایک جو شخص تھا، وہ جو ان کا درباری تھا، جو حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ جیل میں تھا، بند تھا، تو اس کو یاد آیا کہ ارے میرے ساتھ بھی ایسے خواب آیا تھا، تو مجھے بھی حضرت یوسف علیہ السلام نے اس کی تعبیر کی تھی، تو ہو سکتا ہے کہ یہ خواب کی بھی تعبیر وہی کر دیں. تو انہوں نے مطلب اس شخص نے اجازت لی بادشاہ کی اور وہ چلا گیا کس کے پاس، یوسف علیہ السلام کے پاس. یوسف علیہ السلام نے بادشاہ کے پاس آنے سے پہلے کہہ دیا کہ وہ جو معاملہ ہے وہ والا کلیئر کرو، وہ جو عورتوں نے ہاتھ کاٹ لیے تھے، تو وہ سارا مطلب تاکہ آپ جو یوسف علیہ السلام ہے ان کی کیا ہو جائے، پاک بازی کلیئر ہو جائے نا لوگوں کے سامنے، کیونکہ وہ جو تھے وہ بلا وجہ ان کو جیل میں ڈالا گیا تھا، اور مطلب تاکہ جو عورتیں ان کے پیچھے پڑ گئی تھی تو وہ کیا ہو جائے، ایک طریقے سے سیفٹی ہو جائے، کہ اتنی ساری عورتوں کو تو ہم روک نہیں سکتے، لیکن ایک یوسف علیہ السلام کو جیل میں ڈالنے سے اچھا ہے کہ مطلب وہ جو زنا نہیں پھیلے گا اور جو بدکاری سے معاشرہ پاک رہے گا. تو پھر اس کے بعد یہ سارا معاملہ ہوا، پھر وہ یوسف علیہ السلام آ گئے بادشاہ کے پاس اور انہوں نے تعبیر بتا دی. تعبیر بتانے کے بعد بادشاہ نے کیا کہا کہ تم جو ہو میں تمہیں امین بناتا ہوں، امانت دار رکھتا ہوں میں اپنے لیے، اور تم میرے خاص لوگوں میں سے ہو جاؤ گے. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ مجھے کچھ پوسٹ دینا چاہتے ہیں تو آپ مجھے خزانچی بنا دیں، ٹریجرر بنا دیں، تاکہ کیونکہ آنے والے جو سال ہیں اس کو مینج کرنے کی جو سارا علم ہے وہ میرے پاس ہے، اور میں حفیظ بھی ہوں، یعنی کہ میں محافظ بھی رہوں گا آپ کے مال کا، کسی قسم کی خیانت نہیں ہوگی، ہے نا، اور مجھے اس چیز کے مینجمنٹ کا اچھا خاصا علم ہے. تو وہ جو شخص تھا، یہ جو بادشاہ تھا، اس نے کیا کیا، یوسف علیہ السلام کو کیا کر دیا وہاں پر، بادشاہ کا مطلب ایز عزیز بنا دیا، خزانچی بنا دیا. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، دیکھو ہم نے کیسے مکان دیا یوسف کو، یعنی کیسا ٹھکانہ دیا کہ اب وہ یوسف علیہ السلام جہاں چاہے مصر میں رہ سکتے، کیونکہ اتنی بڑی پوسٹ ان کو دے دی گئی. اب کیا ہوا کہ سات سال جو آنے والے تھے، پہلے سات سال کون سے تھے، ہریالی کے، کھیتی کے، جس میں اچھا خاصا سبزہ اگے گا. پھر اس کے بعد جو بات کے آنے والے سات سال ہوں گے وہ بہت تنگی کے، قحط کے اور مصیبت کے ہوں گے. تو یوسف علیہ السلام نے، اب دیکھیں سات سال کا عرصہ گزر گیا جس کے اندر کھیتی ہوئی اچھی طرح سے، اب سات سال کے لگ بھگ عرصے کے بعد، اب یہ دو رکوع کے بیچ میں سمجھ لیں سات سے دس سال کا فرق ہے. اب یہاں پر آ رہا ہے کوئسچن، آیت نمبر 58، وجاء اخوت یوسف فدخلوا علیہ فعرفہم وہم لہ منکرون. اب یہ بھائی جب ایسا ہو گیا تھا کہ جب قحط پھیلا نا، تو صرف مصر میں نہیں پھیلا تھا، مصر کے پورے اطراف میں جو سب جگہ پر قحط پھیل گیا تھا وہ سات سالوں میں، اور مصر جو تھا وہ ایک ہریالی کی جگہ تھی جہاں پر سارا کچھ سبزہ، اور پھر یوسف علیہ السلام کی تدبیر کی وجہ سے ان کے پاس غلہ بھی بہت تھا جو بچ گیا تھا، تو سارے اطراف سے جو لوگ تھے جن کے وہاں قحط پڑا تھا تو ان کو خبر ہوئی کہ مصر میں ایسے ایسے غلہ ہیں موجود. تو یوسف علیہ السلام نے کیا کیا کہ کچھ اپنی رقم دے دو اور پھر غلہ لے جاؤ، ایک خاندان کے لیے ایک اونٹ بھر کے ایک سال کا غلہ ملے گا، یعنی ایک اونٹ کے پیٹھ پہ جتنا بھی غلہ ہوتا ہے اتنا دیا جائے گا، اور ایک خاندان کو وہ ایک اونٹ مطلب دیا جائے گا. اب جب ان کو کنعان والے جو لوگ ہیں، یعنی حضرت یعقوب علیہ السلام جو ہیں یہ فلسطین کے، ان کو بھی خبر ہوئی، تو یہ سارے کہاں آ گئے ہیں، اپنے بیٹوں کو بھیجا کہ جاؤ جا کے تم بھی غلہ لے کے آؤ سارے بھائیوں کو. تو جا اور آئے اخوت یوسف، اخوت بھائی یوسف، یوسف علیہ السلام کے بھائی، فدخلوا، پھر وہ سب داخل ہوئے، علیہ اس پر یعنی ان کے سامنے، فعرفہم، پھر عرفہ پہچان لیا یوسف علیہ السلام نے، ہم ان سب کو، وہم اور وہ سب، لہو اس کے لیے، منکرون وہ سب انکار کرنے والے یعنی نہیں پہچاننے والے تھے. اور آئے یوسف علیہ السلام کے بھائی، پھر داخل ہوئے وہ سب ان کے پاس،
फिर पहचान लिया यूसुफ अलैहि सलाम ने उनको, और वो सब उनको नहीं पहचान सके, वो सब उनके पहचानने वाले ना थे। आयत नंबर 59, वलम्मा जहजहुम बिजहाजिहिम औला उतूनी फलम्मा, फिर जब आयत नंबर है 59, हाँ जी 59 है ना, हाँ जी, फलम्मा वलम्मा सॉरी व और लम्मा जब, और जब जहाजा सामान दे दिया हूँ उनको भी जहाज ही उनके सामानों में, औला कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने तूनी तुम सब ले आओ, अता करो यानी ले आओ नी मेरे पास भी अखिन अपने भाई को, लकुम तुम्हारे लिए मिन अबीकुम जो तुम्हारे बाप की तरफ से है, तुम्हारा भाई जो तुम्हारे बाप की जानिब से है, तुम उस भाई को ले आओ जो तुम्हारे बाप की तरफ से है। वलम्मा और जब जहाजा उसने तैयार कर दिया हूँ उनके लिए बिजहाज ही उनके सामान को, जहाजा मतलब सामान को फिल करना, जो भरते हैं ना जो लोडिंग करते हैं उसकी बात हो रही है, कि जब उसने उन्होंने लोड कर दिया उनके लोडिंग्स को मतलब उनके सामान को, औला फिर कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने उतूनी ले आओ लाना मेरे पास भी अखिन अपने भाई को, कौन से भाई है, बिन्यामीन, ले आना अपने भाई को, लकुम लकुम अपने लकुम जो तुम्हारे लिए यानी तुम्हारा जो भाई है, मिन अबीकुम तुम्हारे बाप की तरफ से, अला खबरदार तरउना अन्नी उफी अ उफी कैला अ सॉरी अला ये अलग अलग है, अ क्या ला नहीं क्या नहीं, तरउना ता तुम वानुन सब रा देखते, क्या तुम सब नहीं देखते, अन्नी के मैं उफी मैं पूरा पूरा तोलता हूँ, मैं वफा करता हूँ यानी मैं पूरा तोलता हूँ, अलकैला वजन को मैं नाप तोल जो है बराबर तोल कर देता हूँ, वा अना और मैं खैरुल मुंजिरीन मैं बेहतरीन क्या हूँ होस्ट हूँ, यानी कि जो क्या कहते हैं उसको मेजबान, मैं मेजबानी करने वाला हूँ। और आयत नंबर 59, और जब उन्होंने लोड कर दिया उन्होंने ला दिया उनके सामान को, कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने ले आना मेरे पास भाई को जो तुम्हारा भाई है, तुम्हारे लिए यानी तुम्हारा भाई है तुम्हारे बाप की तरफ से, क्या नहीं तुम सब देखते कि मैं पूरा पूरा तोलता हूँ वजन को और मैं बेहतरीन होस्ट हूँ, बेहतरीन मेजबानी करने वाला हूँ। फ इन लम आयत नंबर 60, फ इन लम फ फिर इन अगर लम नहीं तूनी ता तुम वाव सब अता लाओगे नी मेरे पास भी ही उसको, किसको, बिन्यामीन को, फला कैला तो नहीं है कोई तोल लकुम तुम्हारे लिए, कोई गल्ला नहीं है तुम्हारे लिए भी इंदी मेरे पास, वला तकरबून और नहीं तुम सब करीब आना मेरे मेरे पास भी मत आना, फिर अगर नहीं तुम सब लाओगे उसको तो नहीं है गल्ला तुम्हारे लिए मेरे पास और ना ही तुम सब मेरे करीब आना। अब देखिए ये तीनों आयतें एक साथ पढ़ते हैं, आयत नंबर 4, और जब आए यूसुफ अलैहि सलाम के भाई फिर वो सब दाखिल हुए उनके पास, फिर पहचान लिया यूसुफ ने उनको और वो सब उनको नहीं पहचान सके। आयत 59, और जब उन्होंने लाद दिया उनके सामान को, कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने ले आना मेरे पास भाई को जो तुम्हारा है अपने तुम्हारे बाप की जानिब से, क्या नहीं तुम सब देखते कि मैं पूरा तोलता हूँ वफा करता हूँ यानी पूरा तोलता हूँ गल्ले को और मैं बेहतरीन जियाफत मेजबान हूँ, मैं बेहतरीन मेजबान हूँ। फिर आयत नंबर 60, फिर अगर नहीं तुम लाओगे उसको तो नहीं है गल्ला तुम्हारे लिए भी मेरे पास और ना ही तुम मेरे करीब आ। अब ये क्या हुआ था कि ये जो लोग आए तो इन्होंने कहा कि हम जो हैं 11 भाई हैं और आप हमें 11 भाई का गल्ला दे दें, तो यूसुफ अलैहि सलाम ने कहा कि यहाँ तो 10 ही है मैं काउंट कर रहा हूँ, तो वो क्या बोलने लगे, नहीं नहीं हमारा एक और भाई है बट ही इज विद आवर फादर, वो हमारे बाप के पास रुक गया है वो आ नहीं सकता। तो उन्होंने कहा चलो मैं इस मर्तबा तो गल्ला दे देता हूँ लेकिन नेक्स्ट टाइम जब आओ तो अपने भाई को लेकर आना, तुमने देखा है कि मैंने कितनी बेहतरीन मेजबानी की, क्योंकि देखे वो बड़े बड़े भाई थे ना, यूसुफ अलैहि सलाम देखते ही पहचान गए कि ये मेरे भाई हैं और बड़ी बड़ी उम्र के थे। तो उन्होंने जब यूसुफ अलैहि सलाम ने क्या किया उनकी खूब खातिर तवाजे की, उनकी मेजबानी की, बहुत अच्छी तरह से होस्टिंग की, और फिर इससे क्या होता है देखिए कोई बादशाह और आने वालों की क्या कर रहा है मेजबानी कर रहा है, तो एक दिल में मोहब्बत और एक वो आ जाता है ना कनेक्शन हो जाता है, तो
वो जब उन लोगों ने ये जानबूझकर उन्होंने किया, ठीक है, और भी तो बहुत सारे लोग थे ना, लेकिन इनकी स्पेशल मेजबानी क्यों हो रही है, तो 10 लोगों को इन लोगों ने, इन्होंने 10 10 की बजाय 11 ऊंट पे लाद दिया सामान, और कहा नेक्स्ट टाइम अपने भाई को ले आना जो तुम्हारे बाप की तरफ है, यानी कि जो तुम्हारे बाप के पास रह गया है उनको ले आना। और तुमने ये बात तो नोटिस कर ली होगी कि मैंने देखो तुम्हारे गले में किसी भी चीज की कमी नहीं की है, और साथ साथ मैंने तुम्हारी कितनी बेहतरीन मेहमान नवाजी की है, तो जब तुम नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम आओगे, भाई को लेकर आओगे, तो मैं इससे भी ज्यादा क्या खातिर तवाजे करूंगा, और अगर तुम नहीं लाओगे अपनी अपने भाई को, तो फिर तुम्हारे लिए भी मेरे पास कोई गल्ला नहीं है, और तुम मेरे करीब भी मत रखना, ठीक है? चल रिपीट करें। आयत नंबर 61, قالوا سنراودو عنه اباه وانا لفاعلون। قالوا, फिर उन सब ने कहा, किन सब ने, उन 10 भाइयों ने कहा, सनुराविदु, स अनकरीब, ना हम, नून यतान का नून है, नून यानी हम, अनकरीब हम रावदा आमादा कर लेंगे, कोशिश करेंगे, यानी इरादा करवा देंगे, आमादा कर देंगे, अनहु उसके बारे में, किसके बारे में, बिन्यामीन के बारे में, अबाहू उनके बाप को आमादा कर लेंगे, यानी राजी कर लेंगे उनके बारे में, उनके बाप को, वइन्ना, और बेशक हम लफाइलून, अलबत्ता हम कर ही लेंगे, हम कहते हैं ना हम कर ही लेंगे, मतलब एक श्योरिटी दे रहे हैं। उन सब ने कहा अन करीब हम मनवा लेंगे उसके बारे में उसके बाप को, और बेशक अलबत्ता हम कर ही लेंगे, ये काम कर ही लेंगे। और आयत नंबर 62, वकाला लिपित यानी पित यानी ही, वकाला, और कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने लिपित यानी ही उसके गुलामों से, पित अभी आया था ना इससे पहले फताना का रूट पर, उनके गुलामों के लिए या उनके गुलामों से, और कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने अपने गुलामों के लिए, लेकिन अभी दया से रिलेटेड आ रहा है तो रखने के तर्जुमे में आएगा। कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने गुलामों से कि तुम सब रख दो दाअतहुम, उनकी पूंजियां, उनको अशरफिया जो उन्होंने माल दिया है उनको, फी रिहालिहिम, उनके सामान में, उनके थैलों में रख दो, इसमें क्या लिखा है रिहाल का, सामान में ना, सामान, रहलत कहते हैं ना हम, रहलत यानी सफर, सामान्य सफर, रिहाल मतलब जो सफर का सामान है, तुम सब रख दो उनकी पूंजियों को उनके सफर के सामान में, लअल्लहुम, शायद के वो, यारिफूनहा, कि वो सब पहचान लेंगे उसको, मतलब वो जो तुम्हारे वो जो पूंजियां हैं उनको पहचान लेंगे, इजन कलबू, इजा जब इन कलबू वो सब लौटेंगे पलटेंगे, इला अहलिहिम उनके घर वालों की तरफ, लअल्लहुम शायद के वो, यरजीउन वो सब दोबारा लौट आएंगे, ये जब देखेंगे माजरा तो दोबारा लौट आएंगे। उन सब ने कहा अन करीब हम मनवा लेंगे उनके बारे में उनके बाप को, और बेशक हम अलबत्ता कर ही लेंगे। आयत 62, और कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने अपने गुलामों से कि तुम सब रख दो उनकी पूंजियों को उनके सफर के सामान में, ताकि वो सब पहचान ले उसको, उन पूंजियों को, जब वो सब पलटे अपने घर वालों की तरफ, ताकि वो सब दोबारा लौट आए। यानी अब ये देखिए, यूसुफ अलैहि सलाम ने एक तरीके की वो करी ना, एक प्लान किया, एक तदबीर की, कि पहले तो उनकी मेजबानी की बहुत अच्छी तरह से, उनको गल्ला तोल कर दिया, और फिर उनसे रिक्वेस्ट की कि नेक्स्ट टाइम आओ तो अपने भाई को लेते आना। फिर इन लोगों को क्या क्या वो हो गया कि भाई देखो गल्ला भी मिल रहा है, हमारी मेहमान नवाजी भी हो रही है, इतनी खातिर तवाजे भी हो रही है, और वो इश्तियाक भी रखते हैं कि हम दोबारा आए, तो वरना और किसी को तो ये नहीं बोला गया कि भाई आओ तुम दोबारा से, तो यूसुफ अलैहि सलाम क्या चाहते हैं कि हम दोबारा से लौट कर आए, तो अन करीब हम क्या करेंगे ना, कैसे भी रिक्वेस्ट करके उनके बिन्यामीन के वालिद को, यानी उनके भी खुद के वालिद है, उनको मना ही लेंगे। और फिर यूसुफ अलैहि सलाम ने एक और तदबीर की ताकि वो लौट आए, कि उन्होंने क्या किया कि उनसे जो पैसा लिया था उस सामान के, उस गल्ले के बदले जो ऊंटों पे लादा, उनके ही सामान में, उन्हीं के गल्ले में वो जो पैसे सबसे लिए थे वो उनके उसमें छुपा दिए, मतलब उनके तैयारी से पहले पहले उनसे कह दिया गुलामों से कि जाओ ये जो सामान इन्होंने दिया है ये इसी के अंदर छुपा दो,
क्योंकि जब वो पहुंचेंगे और जब गल्ला अनलोड करेंगे अपने उसमें डालेंगे, तो फिर वो जब देखेंगे कि उनकी पूंजियां भी वापस आ गई हैं, तो कुछ ना कुछ तो उनको शॉकिंग लगेगा कि भाई हमें जाके पूछना तो चाहिए कि ये हमें लौटाई क्यों गई है, एटलीस्ट ये पूछने के लिए तो आएंगे। तो ये तरीका उन्होंने, ये मतलब एक तदबीर की ताकि वो जरूर ब जरूर लौट आए। ठीक है, चले रिपीट करें। इला अबीहिम قالوا يا أبانا منع منا القيل قيل فأرسل معنا أخوانا نقتل وإنا له لحافظون فلما फिर जब رجعوا वो सब लौटे إلى أبيهم उनके बाप की तरफ यानी अपने घर लौट आए قالوا उन सब ने कहा يا أبانا ए हमारे वालिद ए अब्बा जान ए हमारे बाप मुनिया मना कर दिया गया है रोक दिया गया है मिन्ना हमसे अलकैलु गल्ला जो भी वो जो नाप तोल है वो हमसे रोक दिया गया यानी गल्ला रोक दिया गया है फ अरसिल तो फ फिर अरसिल रसला यानी भेज देना तो भेज दे माना हमारे साथ अखाना हमारे भाई को नक्तल हम तोल कर लाए यानी गल्ला तोल कर लाए व इन्ना और बेशक हम लहू उसके लिए लहाफिजून अलबत्ता हिफाजत करने वाले हैं। फिर जब वो सब लौटे अपने बाप की तरफ उन सब ने कहा ए हमारे बाप रोक दिया गया है हमसे गल्ला फिर भेज दीजिए हमारे साथ हमारे भाई को कि हम पूरा पूरा गल्ला तोल कर लाए और बेशक हम तो उसकी हिफाजत करने वाले हैं। अब दोबारा बिलीव करेंगे अल्लाह वर्कर पूरा वो यही सेम जुमले पहले कह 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 गए थे हम तो बहुत इनकी हिफाजत का हम तो पूरा जत्ता है हम तो पूरा क्या है एक दस का दस झुंड है वो कैसे हम उसकी हिफाजत नहीं करेंगे। अब क्या कह रहे हैं कि या अब्बा जान हमारे जो जो वहां के अजीज मिस्र हैं तो उन्होंने क्या कहा कि अब की बार आओगे तो अपने भाई को लाना अदरवाइज तुमको भी गल्ला नहीं मिलेगा और तुम्हारे भाई को भी वो जो तुम गल्ला एक्स्ट्रा लेकर जा रहे हो वो तो फिर तुम भूल ही जाओ तो ऐसा करें कि आप हमारे भाई को भी हमारे साथ भेज दें और हम तो क्या करेंगे पूरा पूरा यानी 11 भाइयों का पूरा गल्ला लेकर आएंगे और साथ साथ हम क्या हैं बिन्यामीन की हिफाजत भी करने वाले हैं। ठीक है चले ये रिपीट करें तो फिर आगे बढ़ते हैं। आमंतु आमनुकुम अलैहि इल्ला कमा अमिनतुम अमिनतुकुम अला अखीही मिन कब्ल فالله خير الحافظ وهو ارحم الراحمين قال كها किसने कहा याकूब अलैहि सलाम यूसुफ अलैहि सलाम के वालिद क्या कह रहे हैं قال كها याकूब अलैहि सलाम ने हल अमन आमनुकुम अब ये हल जो है ना नहीं में जाएगा इल्ला की वजह से नहीं मैं आमनु आ मैं ईमान सॉरी सॉरी आमनु हाँ ईमान लाना यकीन करना कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने नहीं मैं यकीन कर सकता तुम पर अलैहि उसके बारे में इल्ला सिवाय कमा जैसे के अमिनतुकुम मैंने तू आ गया ना तू मतलब मैंने यकीन किया था तुम पर अला अखीही उसके भाई के बारे में मिन कबल उससे पहले अल्लाह तो अल्लाह खैरुल हाफिजा बेहतरीन मुहाफिज है बेहतरीन हिफाजत करने वाला है वह हुआ अरहमुर राहिमीन और वो तो बहुत ज्यादा रहम करने वाला है रहम करने वालों में। कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने नहीं मैं यकीन करता तुम पर उनके बारे में यानी बिन्यामीन के बारे में ये सिवाय ये कि जिस तरह से मैंने यकीन किया था तुम पर इससे पहले उनके भाई के बारे में तो अल्लाह ही बेहतरीन मुहाफिज है और वो रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। यानी अब जब इन्होंने कहा कि हम उनकी हिफाजत करेंगे हमारे साथ उनको बिन्यामीन को भेज दो तो याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा कि क्या मैं दोबारा से वैसे यकीन कर लूं जैसे मैंने भाई के बारे में इनके बारे इससे पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में यकीन किया था और तुम क्या हिफाजत करने वाले हो असल हिफाजत करने वाला तो मेरा रब है और वो सबसे बेहतरीन रहम करने वाला है रहम करने वालों में। ठीक है रिपीट करें फिर ये दूसरी बात आएगी यहाँ से आयत नंबर 65 वलम्मा फतहू मताअहुम अब ये जाके पहले ही मतलब अभी तो गल्ला भी नहीं खोला पहले क्या गए क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था
नेक्स्ट टाइम आओ तो उस बिन्यामिन को लेकर आना, वरना गल्ला नहीं मिलेगा। इंसान को अपने घर वालों की इतनी फिक्र होती है ना, वो अपना गल्ला पहले देखे बगैर अगले साल की प्रेपरेशन करने के लिए क्या कहाँ चले गए, पहले ही रिक्वेस्ट करने चले गए हैं किसके पास, याकूब अलैहि सलाम के पास, कि हमारे साथ भेज दें ताकि वो जो है उनका भी गल्ला आ जाए। अब देखें वो क्या करते हैं। अब ये सारा कुछ मामला हुआ, उन्होंने कहा कि मैं तुम पर यकीन नहीं कर सकता उनके बारे में। अब जब इन्होंने क्या किया, खोला अपने सामान को, वलम्मा आयत नंबर 65, वह और लम्मा जब फतहु वावलिफ सब फतह खोला, उन सब ने खोला, मता सामान हम उनका उनका सामान, वजदू उन सब ने पाया, विदाअतहुम उनके पूंजियों को उनकी पोटलियों को, रुद्दत लौटा दी गई हैं, इलैहिम उनकी तरफ, ये पैसे मजहूल है, लौटा दी गई उन तरफ, कौलू उन सब ने कहा, या अबाना ए हमारे बाप, माँ भी नहीं हम चाहते थे ये, हादही बिदाअतुना ये है हमारे पोटलियां, ये है हमारे सामान, रुद्दत लौटा दी गई है इलैना हमारी तरफ, व नमीरू आहलना और वह और ना हम मीरू हम गल्ला लाएंगे, आहलना हमारे अहल के लिए हमारे घर वालों के लिए, व नहफजू और हम हिफाजत करेंगे, अखाना व नजदादू कैला बईरिन और हम ज्यादा लाएंगे, ना हम ज्यादा ज्यादा लाएंगे, कैला गल्ला बईरी एक ऊंट का मजीद गल्ला लेकर आएंगे, जालिका कैलुन यसीरुन जालिका ये कैलुन गल्ला है, यसीरुन आसान, अगर आप भेज देंगे तो आसानी से ये काम हो जाएगा। वलम्मा फतहु और जब उन सब ने खोला उनके सामान को या उनकी पोटलियों को उनकी पूंजियों को, लौटा दी गई थी उनकी तरफ, उन सब ने कहा ए हमारे बाप, नहीं हम ये चाहते थे, ये तो हमारे क्या है पोटलियां हैं, ये तो हमारी पूंजियां हैं जो लौटा दी गई है हमारी तरफ, और हम गल्ला लाएंगे हमारे अहल के लिए और हम हिफाजत करेंगे अपने भाई की और हम ज्यादा लाएंगे गल्ला एक और ऊंट का, ये आसान सा सौदा है, आसान सा गल्ला है। यानी अब क्या कह रहे हैं कि अब्बा जान देखो हम रिक्वेस्ट कर रहे थे, अब ये देखो ये तो एक और एहसान हो गया हम पर कि हमारी जो थी वो भी लौटा दी, ये इससे अच्छी है कि हम गल्ला भी ला रहे हैं पैसे भी लौटा लौटा के ला रहे हैं, तो ऐसा करें कि ये इतना आसान सौदा करने के लिए आप क्यों नहीं भेज रहे हमारे पास, हम क्या करेंगे उनका एक ऊंट का और भी गल्ला ले। क्या कर दें हमारे भाई को हमारे साथ भेज दे ताकि हम एक ऊंट का मजीद गल्ला लेकर आए और हम तो बेहतरीन हिफाजत करने वाले हैं अपने भाई की। चलें रिपीट करें। सिक्स आयत नंबर 66, औला लन उर्सिलकु माअकुम हत्ता तुतूना मौसिकम मिन अल्लाह लतातुन्ननी बिही इल्ला अय्युहात बिकुम फलम्मा आतौहु मौसिकहुम क़ाल अल्लाहु अला मा नक़ूलु वकील। कौला कहा याकूब अलैहि सलाम ने, आयत नंबर 66, कौला कहा याकूब अलैहि सलाम ने, लन हरगिज नहीं उर्सिला हूँ मैं, अलिफ मैं रसला भेजूंगा हूँ उनको, किसको बिन्यामीन को, माकुम तुम्हारे साथ, हरगिज नहीं मैं भेजूंगा उसे तुम्हारे साथ, हत्ता यहाँ तक के तू ना तुम सब अता कर दो या तुम सब दे दो, मौसीकन एक पक्का वादा, मिनल्लाही अल्लाह की तरफ से, यानी अल्लाह की कसम उठा लो तुम इस बात पर कि तुम क्या करोगे, लता तुनन्ननी ला और नून मुशद्दद आ गया, जरूर ब जरूर ता तुम अता ले आओगे नी मेरे पास भी उनको उसको किसको बिन्यामीन को, ये लाम आ गया और नून मुशद्दद आ गया, लाम और नून मुशद्दद यानी जरूर ब जरूर, फिर ता का मतलब तुम और अता मतलब लाओगे नी मतलब मेरे पास भी उसको, ठीक है, जरूर ब जरूर तुम लाओगे मेरे पास उनको किसको बिन्यामीन को, इल्ला मगर अन युहाता बिकुम अन के युहाता घेर लिया जाए इहाता कर लिया जाए बिकुम तुम्हारा तुम लोगों का, फलम्मा फिर जब आतहु उन सब ने अता वाव यानी सब आता यानी अता किया यानी दिया हूँ उसको यानी याकूब अलैहिस्सलाम को, फिर
जब उन्होंने दिया उनको याकूब अलैहि सलाम को मौसी कहूँ, उनका पक्का वादा औला, कहा याकूब अलैहि सलाम ने अल्लाहु अल्लाह अला मा नकुलू अला उस पर जो, सॉरी ये याकूब अलैहि सलाम ने नहीं, वो लोगों ने, बच्चों ने कहा, कहा उन बच्चों ने अल्लाहु अल्लाह अला उस पर जो, माँ जो नकुलू हम कहते हैं वकील, उस पर अल्लाह सुबहान तआला क्या है, निगरबान है, उसका वकील है, अल्लाह सुबहान तआला ने उसका शही गवाह है। कहा याकूब अलैहि सलाम ने हरगिज नहीं मैं भेजूंगा उसे तुम्हारे साथ यहाँ तक कि तुम सब दे दो मुझे क्या पक्का वादा अल्लाह का, जरूर बजरूर तुम ले आओगे मेरे पास उसको, मगर ये कि घेर लिया जाए तुमको। फिर जब उन सब ने दे दिया उसे यानी याकूब अलैहि सलाम को उनका पक्का वादा, कहा उन सब ने कि अल्लाह जो हम कहते हैं उस पर क्या है, निगेबान है। अब देखें वो एक जो डर और खौफ और जो एक फियर था ना उनके अंदर, ये जो यूसुफ अलैहि सलाम के खो जाने का था, तो ये क्या कह रहे हैं कि मैं हरगिज तुम्हारे साथ भेज ही नहीं सकता, तुमने पहले भी ऐसे ही कहा था कि हम हिफाजत करेंगे हिफाजत करेंगे, और फिर तुम यूसुफ अलैहि सलाम को लौटाकर वापस नहीं लेकर आए, तो अब तो तुम्हें कसम खानी पड़ेगी अल्लाह की। अगर तुम अल्लाह की कसम उठाते हो, अल्लाह के नाम से मुझे पक्का वादा देते हो, तब तो मैं तुमको मतलब उनको बिन्यामिन को तुम्हारे साथ भेज सकता हूँ, अदरवाइज तुम भूल जाओ कि मैं उनको कभी भी तुम्हारे साथ भेजूंगा, क्योंकि जिस तरह से तुमने उनके साथ मामला किया कुछ ना कुछ इनके साथ भी कर दोगे। और क्योंकि देखिए वो नबी है ना, उनको पता है ना कि बच्चों के बीच में आपस में जो ग्रजेस होती हैं वो माँ बाप को पता होती है कि ये इसके साथ नहीं जमती, इनकी इसके साथ नहीं जमती, माँ बाप को पता होती है। तो वो उन्होंने क्या कहा कि मैं हरगिज नहीं भेज सकता जब तक कि तुम कसम ना उठा लो, तो उन सब ने कसम उठा ली कि हम अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर इस बात की गवाही देते हैं कि हम उनकी इबादत करेंगे ले आएंगे। लेकिन देखिए याकूब अलैहिस्सलाम चूंकि नबी है, क्या कहा, इल्ला ये कि तुम घेर लिए जाओ, ऐसा जरूरी नहीं है कि तुम कसमें खाकर जा रहे हो, लेकिन हर चीज वैसी ही हो जाए जैसे तुम चाहते हो, अल्लाह सुबहान तआला की अगर कोई और तदबीर और कोई और प्लानिंग हुई या तुम्हें घेर लिया जाए तो तब क्या होगा, तब तुम हेल्पलेस हो ना, तब कुछ नहीं कर सकते। कहा इल्ला ये कि तुम घेर लिया जाओ, वरना तुमने अपनी पूरी कोशिश करना है कि उनको हिफाजत के साथ वापस लेकर आओ। ठीक है, तो उन सबने फिर कसम उठाई और फिर अल्लाह सुबहान व तआला को इस बात पर गवाह बनाया। रिपीट करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 67। وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. وقال آية نمبر 67 وقال اور کہا یعقوب علیہ السلام نے, اب یعقوب علیہ السلام نے ایک تدبیر بتا رہے ہیں, یا بنیا اے میرے بیٹو, ला तदखुलू नहीं ता तुम, वावलिक सब दखला दाखिल होना, नहीं तुम सब दाखिल होना, मिन बाबिन वाहिदिन वाहिद एक बाब दरवाजा, मिन से एक दरवाजे से, वदखुलू व और उदखुलू तुम सब दाखिल होना, मिन अबवाबिन मुतफर्रिकतिन मुतफर्रिका डिफरेंट अलग अलग अबवाब दरवाजों, मिन से यहाँ पर ये सिंगुलर है बाब और ये अबवाब उसका प्लूरल है, ये वाहिद है ये जमा है। ठीक है, एक दरवाजों से, वमा उगनी और नहीं उगनी मैं कह सकता, अनकुम तुम्हारे बारे में, मिनल्लाही मतलब मैं कुछ भी यहाँ पर क्या लिया तर्जुमा, फायदा पहुंचाना, लेकिन यहाँ पर दूसरे तरीके से तर्जुमा लिया जाएगा ना, नहीं मैं कुछ कर सकता या मैं हेल्पलेस हूँ, मैं बचा सकता और नहीं मैं बचा तुमको मिन अल्लाही अल्लाह से, मिन शेई इन कुछ भी, यानी मेरी कोई तदबीर तुम्हें अल्लाह अगर कुछ और करना चाहे तो तुम्हें नहीं बचा सकती, इन्हें अल्लाह सिवाय अल्लाह के लिए नहीं है फैसला, सिवाय अल्लाह के लिए सारे फैसले अल्लाह ही के लिए, अलैही तवक्कलतु उसी पर तवक्कल तवक्कल या भरोसा किया, और उसी पर फल या तवक्कल फिर चाहिए के, लाम के ऊपर सुकून आया है यानी चाहिए के,
फिर चाहिए कि तवक्कल करें, भरोसा करें, अल मुतवक्किलून तवक्कल करने वाले, भरोसा करने वाले चाहिए कि उसी पर भरोसा करें। और कहा याकूब अलैहिस्सलाम ने, ए मेरे बेटो नहीं तुम सब दाखिल होना एक दरवाजे से, और तुम सब दाखिल होना मुतफरिक अलग अलग दरवाजों से, और नहीं मैं बचा सकता तुमको अल्लाह से कुछ भी। असल क्या है, नहीं है हुक्म, नहीं है फैसला सिवाय अल्लाह का, उसी पर मैं तवक्कल करता हूँ और उसी पर फिर चाहिए कि तवक्कल करें तवक्कल करने वाले। अब देखिए क्या होता है ना कि जब नजर लगने का बड़ा खदशा होता है इंसान को, ये जो इविल आइज वेरी रियल हक है, जो नजरे बद है ये हक है, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि तुम इतना बड़ा जत्था 10 के 10 जाओगे, अल्लाह है एक ही घर में जा रहा है, तो क्या हो सकता है, नजर लग सकती है, मतलब उसके डर पर हो सकता है, या तुम्हें कोई लूट भी सकता है ना रास्ते में, तुम्हें एक सारी चीज है कि कोई तुम्हारे खिलाफ हो सकता है, या कोई तुम्हारे खिलाफ खड़ा होके कोई बादशाह के कान भर सकता है, तो कुछ भी मामला हो सकता है, तो बेहतर ये है कि तुम अलग अलग जाना। जब एंट्री करो तो जब उस शहर में दाखिल हो गए मिस्र में, तो एक ही दरवाजे, मतलब क्या होता है शहरों के जो गेट होते थे अलग अलग तरीके तरफ से होते थे ना, शुमाल में, जुनूब में, मशरक में, मगरिब में, तो एक साथ पूरा जत्था 10 के 10 में दाखिल हो जाना, क्योंकि इससे पहले भी तुम एक साथ गए हो, तब तो कोई नहीं पहचाना होगा, लेकिन दोबारा से तुम जाओगे तो हो सकता है कि लोग फिर पहचान जाए, तो इसीलिए अलग अलग दरवाजों से दाखिल होना ये एक तदबीर है। लेकिन मैं अल्लाह से तुम्हें कुछ नहीं बचा सकता, अगर अल्लाह सुबहान तआला की कुछ और तदबीर हो, कोई और फैसला हो, तो फिर उस फैसले के खिलाफ तो मेरी तदबीर भी किसी काम की नहीं है, ये जस्ट सेफ्टी प्रिकॉशन, ये एक एहतियाती तदबीर है जो कि हम ले सकते हैं, लेकिन अल्लाह उसके ऊपर कोई और फैसला करना चाहे तो वो उसी के मुताबिक होगा, और मैं तो उसके ऊपर भरोसा करके ये कह रहा हूँ, और हर भरोसा करने वाले को उसी पर भरोसा करना चाहिए। ठीक है, चलें रिपीट करें। आयत नंबर 68, आयत नंबर 68, वलम्मा दखलू मिन हैसु अबाहुम, आयत नंबर 68, वलम्मा और जब दखलू वो सब दाखिल हुए, मिन हैसु जहां से, अमरहुम उन्हें हुक्म दिया, अबूहुम उनके बाप ने, यानी अलग अलग दरवाजों से, मा काना उनको मिनल्लाही अल्लाह से, मिन शैइन कुछ भी, इल्ला सिवाय हाजतन फी नफ्सी याकूबा, एक हाजत थी याकूब अलैह सलाम के नफ्स में, दिल में, वदाहा तो उसने उसे पूरा कर दिया, वइन्नहु और बेशक वो लजू इल्मिन, अलबत्ता क्या था, इल्म वाला था, कौन, इल्म वाले थे याकूब अलैह सलाम, लिमा अल्लमनाहु इसलिए के जो सिखा दिया था, अल्लमा सिखा दिया था ना हमने हु उनको, वलाकिन्ना और लेकिन अक्सर नासी बहुत से लोग, ला यालमून नहीं वो सब जानते, इल्म रखते, और जब वो सब दाखिल हुए जहां से उनके उनके वालिद ने उनको हुक्म दिया था, नहीं था काम आया, नहीं काम आ सका उनको अल्लाह के मुकाबले में कुछ भी सिवाय एक हाजत थी उन याकूब अलैह सलाम के दिल में, उनके नफ्स में, तो उसे उन्होंने पूरा कर दिया, और बेशक वो लजू इल्म, इल्म वाले थे, जू का मतलब होता है वाला, ठीक है, जू जा जी तीनों लफ्ज आएंगे कुरान में, तीनों का मतलब होगा वाला, जी शान हम कहते हैं ना, जी शान, शान वाला, वैसे जू इल्म, इल्म वाला, और बेशक वो अलबत्ता इल्म वाले थे, अब वाला नहीं कहेंगे क्योंकि याकूब अलैहि सलाम की बात हो रही ना, इल्म वाले थे, लिमा उस इसलिए के जो सिखा दिया था हमने उन्हें, और लेकिन अक्सर लोग इल्म नहीं रखते, यानी याकूब अलैहि सलाम ने कहा कि तुम अलग अलग दरवाजों से दाखिल होना, ठीक है, ये उनकी क्या थी, तदबीर थी, क्योंकि उनके नफ्स में ये ख्याल उठा था कि कहीं इनको नजरें बटना लग जाए, कहीं इनके ऊपर बुरी नजर ना लग जाए, तो इसीलिए उन्होंने वो तदबीर करके उनसे कह दिया था कि डिफरेंट दरवाजों में से दाखिल हो जाना, लेकिन उनकी तदबीर, जब अल्लाह सुबहाना ताला कुछ और चाहता है तो सारी दुनिया मिलके तदबीरें कर ले, तब भी कोई तदबीर नहीं कामयाब होती, और बेशक वो तदबीर क्यों कर रहे थे याकूब अलैहिस्सलाम, क्योंकि अल्लाह ने उनको इल्म अता किया था, और
लेकिन अक्सर लोगों को अल्लाह सुबहानहु ताला ने वो इल्म अता नहीं किया जो कि अपने अम्बिया अलैहिस्सलाम को इल्म अता किया है। चलें रिपीट करें। हाँ तो आयत नंबर 69, वलम्मा दखलू अला यूसुफा आवा इलैहि अकाहु, अल्लाहु अकबर, द मोमेंट ऑफ शियरफुलनेस। वलम्मा और जब दखलू वो सब दाखिल हुए अला यूसुफा यूसुफ अलैहि सलाम पर या यूसुफ अलैहि सलाम के पास, आवा ठिकाना दिया जगह दी, इलैहि उसकी तरफ यानी अपनी तरफ, यूसुफ अलैहि सलाम ने अपनी तरफ, अखाहु उसके भाई को यानी अपने भाई को, कौला कहा यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कान में, ठीक है पर्सनली, इन्नी बेशक मैं अना अकूका मैं ही तुम्हारा भाई हूँ, फला तब तईस तो नहीं तुम गमगीन हो, बिमा उस पर जो कानू वो सब थे या मलून वो सब अमल कर रहे थे उस पर तुम गमगीन ना हो, तुम मतलब इस बात पर रंज ना करो। और जब वो सब दाखिल हुए यूसुफ अलैहि सलाम पर तो ठिकाना दिया उसकी तरफ अपनी तरफ यूसुफ अलैहि सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन को और कहा बेशक मैं ही तुम्हारा भाई हूँ तो नहीं तुम रंज करो उस पर जो उन सब ने अमल किया था। अब हुआ ये था कि यूसुफ अलैहि सलाम ने क्या कहा, क्योंकि यूसुफ अलैहि सलाम के पास वो सारे कितने भाई आ गए, अब 11 अलोंग विद बिन्यामीन, तो सब मिला के 11 हो गए। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ना क्योंकि इनको बिन्यामीन को अपने पास बिठाना था तो उन्होंने भी एक तदबीर की, उन्होंने भी एक ऐसा जुमला कहा कि जिसकी वजह से बिन्यामीन ऐसे तो नहीं कह सकते ना कि भाई तुम ही आके मेरे पास बैठ जाओ, तो लोग बोलेंगे भाई क्या क्या ऐसी बात थी कि जो इनको ही बिठा रहे और हम तो पहले भी मिलके गए, हमें हम में से किसी को नहीं बिठा रहे। तो इन्होंने क्या किया, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो सगी माँ के बेटे हैं वो जोड़ी जोड़ी बनाकर बैठ जाए। तो वो अब वो जो 10 भाई थे वो पांच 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 जोड़ी बन गई। अब बिन्यामीन क्या हुआ कि वो कहते हैं कि मेरा तो कोई भाई नहीं है सगा, तो वो मायूस हो गए। तो वो मायूस होकर खड़े हो गए तो उन्होंने क्या कहा कि आओ तुम मेरे साथ आके शेयर करो जगह को, मेरा भी कोई सगा भाई नहीं। लाइकवाइज तो उन्होंने अपने साथ बिठाने के लिए तरतीब की। अब वो सारे जब बैठ गए हैं आस पास सारे वो जोड़ी जोड़ी बना के, तो जब ये इनके करीब बैठे तो इन्होंने इनके कान में बता दिया कि मैं तुम्हारा क्या हूँ भाई हूँ। तो जो उन्होंने तदबीरें जो चाले चली थी हमारे खिलाफ, तो अब तुमको उस पर क्या है रंजीदा होने की जरूरत नहीं। बेशक अब बहाली का वक्त आ गया ना, खुशहाली के वक्त, यूसुफ अलैहि सलाम से बड़े थे, यूसुफ अलैहि सलाम सबसे छोटे, हाँ ये दोनों सब वो थे भाई रियल ब्रदर से दूसरी बीवी से, और पहले बीवी से सारे 10 भाई थे और दूसरी बीवी से 2 भाई थे। तो ये दोनों सगे भाई हो गए ना, अब वो आ गए ना, देखा जाए तो वो उनकी बात भी सच्ची हुई कि जो जिसका सगा भाई है वो उसके पास आकर बैठ जाए। तो वो सारे बैठ गए, वो रंजीदा खड़े कि मेरा तो कोई भाई ही नहीं है, तो वो कहते हैं कि चलो मेरा भी कोई भाई नहीं है तो तुम मेरे पास आकर बैठ जाओ। तो इस तरीके से उन्होंने अपने पास बिठा लिया, अपने भाई को जगा दिया अपने पास और कहा कि बेशक मैं तेरा भाई हूँ, तो अब रंजीदा होने की जरूरत नहीं है, जो अमल उन्होंने कर लिया यानी अब वो वक्त गुजर गया, अब उसके ऊपर पछतावा होने की जरूरत नहीं है। रिपीट करें जल्दी से, आज बच्चे नहीं है कोई, कहाँ तक आई कि अपने पास बिठा लिया, यहाँ तक बात हो गई, अब अपने पास रुकाना भी है तो दूसरी तदबीर चली जा रही है। देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आयत नंबर 70, फलम्मा जहज़ाहुम बिजहाज़िहिम जअला सिकाया सिकायत फी रहल अखीह थुम्मा अज़्ज़ना मुअज़्ज़िनुन अय्यतुहा अल-ईरु इन्नकुम लसारिकून क़ालू वअक़बलू अलैहिम माज़ा तफ़्तफ़। आयत नंबर 70 और 71, पहले ये वाली देखते हैं, आयत नंबर 70, फलम्मा फिर जब जहज़ाहुम उन्होंने क्या किया, लोडिंग कर दी, उन्होंने डाल दिया उनका सामान को, फिर जब सामान भर दिया उनके सामान को, जाला फिर रख दिया, फिर से देखे जाला रखने के मानी में आ रहा है, जाला का असल तर्जुमा क्या होता है बनाना, लेकिन यहाँ पर रखने के तर्जुमे में आ रहा है, जाला जो लफ्ज है ना इसका तर्जुमा उसके कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक से बदल जाता है। जाला सिकायता, सिकाया सीन काफ या सका का मतलब होता है पानी, हम कहते हैं ना नमाज इस्तिस्का मतलब पानी मांगने की नमाज, जो बारिश नहीं होती है तो नमाज पढ़ी जाती है, तो सिका का मतलब होता है पानी, और सिकाया मतलब पानी का प्याला, ठीक है सिकाया प्याला। फिर जब उन्होंने रख दिया उनके सामान को,
रख दिया प्याला फी रहली अखी ही, उनके भाई के सामान में, सामान रहलत यानी सफर के सामान में, रहल का मतलब, रहलत का मतलब होता है सफर, और रहिल रहल रहल रह अल्लाह अकबर अऊजु बिल्लाह मिन शैतान रजीम, रहलुन का मतलब होता है सामान सफर, ठीक है। तो पानी का प्याला रख दिया उनके भाई के सफर के सामान में, ठीक है। फी मतलब में, रहलुन सामान, अखी ही उनके भाई के यानी अपने भाई के, कौन से भाई, बिन्यामीन, बिन्यामीन के। सुम्मा फिर अजना, अजान दी यानी पुकार, पुकारा, पुकारा मुअज्जिनुन, पुकारने वाले ने, अल्लाह हु अकबर अल्लाह हु अकबर अल्लाह हु अकबर, बता व्हाट अ टाइमिंग ना, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। पुकारा औजु बिल्लाह के मिन शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फलम्मा जहजहुम बिजहाजिहिम जअल शिकायता फी रहली अखीही, ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون، فلما फिर जब, फिर जब, लम्मा जब, I'm continuing, फिर जब जहाजहम उन्होंने सामान रख दिया उनके सामान, फलम, अच्छा, come to the topic, हाँ फोन पे पढ़ती ना ना ही उसके भाई के सामान में। सुम्मा फिर अज़्ज़न अज़्ज़नुन पुकार, पुकारने वाले ने, अय्यतुहल अईरू ए काफिले वालो, इन्नकुम बेशक सारिकून तुम तो चोर हो, सारिक मतलब चुराने, एक चोर, सारिकूना मतलब तुम सब चोर हो, अलबत्ता तुम सब ए काफिले। قالوا उन सब ने कहा, व अकबलू अलैहिम, व अकबलू और जब वो मुतवज्जा हुए, जब उन्होंने फेस किया, कबला यानी किसी का फेस करना, वह कालू और उन सब ने कहा, व अकबलू और वो सब मुतवज्जा हुए, अलैहिम उनकी तरफ, माजा तफ्कीदून, माजा क्या, तफ्कीदून तुम सब, फकदा यानी तुम सब क्या चीज तुमसे खो गई है, क्या चीज गुम गई है, माजा क्या तुम सब खो चुके हो, खो बैठे हो, आयत नंबर 72। औलू उन सब ने कहा, नफ्किदू सुआ अल मलिकी, नफ्किदू हमने खो दिया है, हमसे गुम हो गया है सुआ प्याला, अल मलिकी बादशाह का, मलिक आ रहा है, देखे मलक फरिश्ता, मलिक बादशाह, सुआ अल मलिकी बादशाह का प्याला, वलीमन जा अभी, वह और ली लिए मन जो, और उसके लिए जो, जा अभी लाएगा भी उसको, उस प्याले को, हमिलू बाईरी, हमिलू बोझ होगा एक ऊंट का, यानी एक ऊंट के बराबर उसको इनाम, वह अना भी नाइम, और मैं इस बात की गवाही लेता हूँ, मैं इस बात की क्या करता हूँ, मतलब तुमको श्योरिटी दिलाता हूँ। उन सब ने कहा, हमसे खो गया है बादशाह का प्याला, गुम हो गया है हमसे बादशाह का प्याला, और उसके लिए जो ले आएगा उसको, उस प्याले को, एक ऊंट की बराबर बोझ भर के, क्या होगा उसको, इनाम मिलेगा, और मैं उसके लिए क्या हूँ, गवाह हूँ, जाहिम यानी कि मैं इस बात का जामिन हूँ। उन सब ने कहा, कौलू, आयत नंबर 73, कौलू उन सब ने कहा, तल्लाही अल्लाह की कसम, याद रखे वल्लाही और तल्लाही दोनों का मतलब होता है अल्लाह की कसम, लेकिन वाव जब लगता है तो वो दूसरी कसमों के लिए इस्तेमाल हो सकता है, जैसे वल असरी जमाने की कसम, व शम्स सूखी कसम, मरी चांद की कसम, वल कलमी कलम की कसम, लेकिन ता सिर्फ अल्लाह ही, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, लकद अलिम तुम लकद, तुम जानते हो, तुम जान, अल्लामा अल्लामा सिखाना, यस, अल्लामा मतलब सिखाना, टू टीच, और अलीमा मतलब टू नो, जानना, ठीक है। अल्लामा और अलीमा में फर्क है, अल्लामा मतलब सिखाना, अलीमा मतलब जानना। तल्लाही उन सब ने कहा, किन सब ने, भाइयों ने कहा, उन सब ने यानी उन सब भाइयों ने कहा, तल्लाही अल्लाह की कसम,
लकत बेशक अलिम तुम जानते हो माँ जी इना माँ नहीं जी इना हम आए हैं लिनुफसिदा फिल अर्दी इसलिए कि हम फसाद फैलाएं जमीन में वमा कुन्ना सारिकीन और नहीं वह और माँ नहीं कुन्ना हम हैं सारिकीन चोर हम चोरी करने वाले नहीं हैं। ओलू तो उन सब ने कहा किन लोगों ने जो बादशाह के मतलब वो है रिप्रेजेंटेटिव उन सब ने कहा फमा जज़ाउहु इन कुंतुम काज़िबीन ओलू उन सब ने कहा फिर क्या वह फिर माँ क्या जज़ाउ बदला होगा जजा होगी सजा होगी हु उसकी इन कुंतुम काज़िबीन अगर तुम हो झूठे अगर तुम इस बात को झूठ कह रहे होगे तो उसकी सजा क्या होगी ओलू उन सब ने कहा आयत नंबर 75 उन सब ने कहा जज़ाउहु उसकी जजा उसकी उसका बदला उसका उसका उसकी सजा मन वजीदा जिसको पाया गया जिसके पास पाया गया फिर रह लीजिए उसके सामान में जिसके सामान में वो पाया गया तो उसका बदला उसकी सजा क्या होगी फहुआ जज़ाउ तो वो शख्स ही उसकी उसका उसकी जजा है वो शख्स ही उसका बदला होगा कज़ालिका नज़्ज़ी ज़ालिमीन इसी तरह हम बदला देते हैं हम सजा देते हैं जालिमों को शुरू से करते हैं आयत नंबर 70 फलम्मा फिर जब उन्होंने लोड कर दिया उनके सामान को फिर जब उन्होंने डाल दिया उनके सामान को तो डाल दिया प्याला उसके भाई के सामान में फिर पुकारने वाले ने पुकारा ए काफिले वालो या अय्युहल इरू ए काफिले वालो इन्नकुम लसारिकून बेशक तुम तो चोर हो अलबत्ता चोर हो कालू उन सब ने कहा वा अकबलू अलैहिम और जब उन सब ने सामना किया उनका उन लोगों का माजा तफ्तिदून क्या तुम सबसे गुम हो गया क्या चीज तुम्हारी खो गई है उन सब ने कहा यानी जो बादशाह के रिप्रेजेंटेटिव है उन सब ने कहा नफ्तिदू सुआ अल मलिकी हमसे गुम हो गया है बादशाह का प्याला वलीमन जा अहो बिही हमिलुल बईर और उसके लिए जो लाएगा उसको एक ऊंट की बराबर क्या होगा उसका बोझ उसको इनाम में दिया जाएगा और मैं इस पर जामिन हूँ मैं इस बात का क्या लेता हूँ जमानत लेता हूँ कौलू उन सब ने कहा यानी भाइयों ने कहा कल्लाही अल्लाह की कसम लकद अलिम तुम बेशक तुम तो जानते हो माँ जी नालिनुफ नहीं हम आए हैं इसलिए कि हम फसाद में वमा कुन सारिकीन और नहीं है हम अच्छा के मतलब रिप्रेजेंटेटिव ने कहा वमा जज़ाउहु इन कुंतुम काज़िबीन तो क्या बताए क्या सजा है उसकी अगर तुम तो हो आयत नंबर 75 ने कहा सजा जो जिसके पाया जाएगा जिसके पास पाया जाएगा उसके सामान में फहुआ जज़ाउहु तो वही उसका बदला है वही उसकी सजा है कज़ालिका नज़्ज़ी ज़ालिमीन इसी तरह हम बदला देते हैं सजा देते हैं ज़ालिमों को। अब क्या हुआ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने पहले तो उनको अपने पास बिठा लिया आवा है ना अपने पास बिठा कर ठिकाने दे दिया अब उनको बता भी दिया कि मैं तुम्हारा भाई हूँ फिर अब क्या चाह रहे थे यूसुफ अलैहिस्सलाम जो है ना बिन्यामीन से अभी आपको भी ठंडक जो है ना वो अभी शहर नहीं हुए ना तो अब चाहिए क्या मेरे पास रुक जाए हाँ तो वो इश्तियाक वो जो एक लॉन्गिंग है वो अभी फुलफिल नहीं हुई है तो है ना इसीलिए क्या कर रहे हैं क्या कहते हैं कि उन्होंने एक तदबीर की और क्या किया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बिन्यामीन के सामान में कितने ऊँट थे 11 लोग थे 11 ऊँट थे और सबका अपना अपना ऊँट था सबका अपना अपना गल्ला था ठीक है जी जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने सबको दिया था। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये किया कि अपने किसी गुलाम से ये क्या किया या खुद ही उनके बिन्यामीन के सामान में अपना जो जिससे वो तोला करते थे वो प्याला उसके अंदर छुपा दिया किसके सामान में अपने सगे भाई के बिन्यामीन के सामान में। अब क्या हुआ चोरी हो गया इन लोगों को पकड़ो और ये क्या है इनमें से कोई ना कोई चोर है तो अब क्या हुआ कि ये सारे जो लगाए ए काफिले वाले तुम चोर हो तो उन्होंने कहा कि यानी कि वो क्या दलील दे रहे हैं कि हम इससे भी पहले आए थे तुम जानते हो कि हम चोर नहीं है और हम तो सीधे साधे लोग हैं आपको तो इस बात का इल्म है कि हम
जमीन में फसाद हम चोर नहीं है, तो उन्होंने कहा कि तुम्हारी क्या चीज खो गई है, किस चीज को तुम तलाश कर रहे हो। तो इन्होंने कहा कि जो बात का जिसे वो नापते हैं तोलते हैं वो पैमाना खो गया है। तो कहा कि अगर तुम में से कोई ना कोई चोर है, ये कह रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं, हम नहीं है चोर। तो बोले कि अब अगर तुम यानी अगर उसके पास वो सामान बरामद हो जाता है तो फिर क्या सजा दी जाओ। तो वो उनसे सजा पूछी, किन लोगों से, इन्हीं भाइयों से सजा पूछी कि अगर तुम्हारे में से किसी भी भाई के पास वो सामान मिलता है तो तुम उसको क्या सजा दोगे। तो वो क्या कहते हैं, हमारी शरीयत में, हमारे दीन में तो ये सजा है कि जो चोरी करता है वही गुलाम बना लिया जाता है, जो चोरी करेगा उसको गुलाम बना लिया जाएगा। तो उन्होंने कहा कि वही जजा है, वह जजा, वही बंदा क्या बन जाएगा, उसका गुलाम बन जाएगा। अब ये इसके पीछे भी एक बहुत बड़ी तदबीर है जो अल्लाह सुभान व तआला ने की कि उनसे ही सजा पूछी। हम आगे की आयतों में देखते हैं कि क्यों पूछी। चलें ठीक है, पहले रिपीट करें। हाँ रिपीट करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 76। फबदा बिउइयतिहिम क़ब्ला विआई अकीही थुम्मा इस्तख़रजहा। सर्चिंग, अब शुरुआत हो रही है ढूंढने की। फबदा, फिर शुरू किया ढूंढना, बिउइयतिहिम उन थैलियों को, उनके सामानों को, उनकी खर्च को, आई योगियों में उसने सर्चिंग शुरू की। तो माँ फिर इस उसको उस सुआक सुआ वो प्याले को देना, इसी तरह के देना हमने हमने क्या लिया खुजा कि वो रख लेता या रोक लेता अखाहु बादशाह के दीन के मुताबिक, बादशाह के कानून से। इल्ला अन यशा अल्लाह, सिवाय ये के चाहे अल्लाह, कि जो चाहे अल्लाह। नरफाउ दरजात, हम बुलंद करते हैं दरजात। मन नशाऊ, जिसके हम चाहते हैं। वफ़ाउका कुल्ली ज़ी इल्मिन अलीम, और हर इल्म वाले के ऊपर एक इल्म वाला है जान। बात की उनकी थैलियों से, इससे पहले के उसके भाई की थैली निकाल अखज कर लेते या रोक लेते अपने भाई को बादशाह के कानून से, सिवाय ये के चाहे अल्लाह। हम बुलंद जिसके हम चाहते हैं और हमारे के ऊपर एक फरमा रहे हैं कि ये यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अब तदबीर की के अपने भाई के उसमें वो प्याला रख दिया। और सर्चिंग कहाँ से शुरू कर रहे हैं, दूसरे भाई के पहले घर में निकाल लेंगे तो एक वो अच्छी तरह से लेके जाना है। तो उन्होंने क्या किया, पहले दूसरे भाइयों के उसमें सर्चिंग शुरू की, उसमें से कुछ बरामद नहीं हुआ। उन्होंने क्या किया, उनके तो वो क्या हो गया, कल आया। अब अल्लाह सुभान व तआला क्या बात ना करे कि देखो ये ऐसी तदबीरें हम उनको प्लानिंग बता रहे थे कि इस तरह से करो, हमने यूसुफ अलैहि सलाम के लिए तदबीर की। और यूसुफ अलैहि सलाम को तो इस बात का इल्म भी नहीं था कि अगर वो रोकना चाहते तो रोक नहीं सकते थे अपने बाप, किस हिस्से किस हिसाब से रोकते, क्या बात बोलते, क्या रीजन देते कि मैं रोकना चाहता हूँ इसको, बिन्यामीन को रोकना चाहता हूँ, कुछ रीजन नहीं था उनके पास। तो अल्लाह सुभान व तआला ने ये तस्वीर की कि तुम उनका कानून पूछो, क्योंकि उनके कानून में ये बात थी कि जो चोरी करेगा उसको गुलाम बनना पड़ेगा। तो वो तो रुकेगा, फिर गुलाम बना तो रुकना पड़ेगा।
और अगर तुम बादशाह के कानून के मुताबिक चलते, मिस्र के बादशाह, ये किनान के बादशाह का कानून है, ठीक है, ये फिलिस्तीनियों का कानून था कि चोर को गुलाम बनना पड़ता है, इनका कानून अलग था, इनके कानून में हो सकता है हाथ काटना हो या दूसरा और कुछ हो या जेल हो जाए, कुछ और सजा होती, तो इनके कानून के मुताबिक अगर तुम रोकना चाहते तो कतई तुम अपने पास नहीं रोक सकते थे। अल्लाह ने तदबीर की कि उनसे ही पूछो कि तुम्हारा तुम क्या सजा देते, जो तुम्हारे दीन में सजा है हम वही सजा देंगे उस शख्स को जिसके पास से क्या निकलेगा, वो प्याला निकलेगा। अगर तुम चाहते बादशाह के दीन के मुताबिक रोकना अपने भाई को तो तुम कतई नहीं रोक सकते थे, मगर जो अल्लाह चाहता है वो तदबीर कर देता है। और हम इसी तरह बुलंद करते हैं दर्जात को लोगों के। अब ये देखें, अल्लाह सुबहाना ताला ने यहाँ पर बात को क्लियर कर दिया, वाजे कर दिया कि नऊज़ुबिल्लाह कोई पॉइंट आउट नहीं करे नबी के ऊपर के देखो कि ये चोरी वाला मामला प्लान किया या ऐसा कुछ हुआ, तो अल्लाह ने यहाँ पर उस बात को वाजे कर दिया। हम दर्जात बुलंद करते हैं जिसके चाहते हैं, और हर इल्म वाले के ऊपर इल्म वाला है और सबसे बड़ा जानने वाला अल्लाह सुबहान ताला है। यानी हर किसी का इल्म, जो चाहे जितना बड़ा वो आलिम हो, उसके ऊपर एक अलीम है, बहुत ज्यादा जानने वाला, कंटिन्यूस जानने वाला, तसलसुल के साथ जानने वाला, जिसका इल्म ना कभी फना होगा, ना जिसका इल्म, ना जिसकी इब्तिदा है ना जिसकी इंतहा है ना, जो अजल से अबद तक सारे इल्म का क्या है, मुंबा है, सारे इल्म का सोर्स अल्लाह सुबहान ताला है। और हर इल्म वाले के ऊपर एक इल्म वाला होता है, तो यानी हर किसी को सिखाने, चाहे हमारे पास जितना इल्म हो लेकिन हमसे भी ऊपर बुलंद कोई होगा जिसके ऊपर, जिसके पास हमसे ज्यादा इल्म होगा। और ये बात सूरह कहफ में वाज़े होती है, मूसा अलैहि सलाम को क्या लगा कि रूए जमीन पर मुझसे ज्यादा इल्म वाला कोई नहीं है, अल्लाह सुबहान ताला ने बता दिया कि देखो अभी फिलहाल खिज़्र अलैहि सलाम तुम पर ज्यादा फौकियत रखते हैं इल्म में, और उनसे भी ऊपर है अल्लाह सुबहान ताला, ठीक है। तो यहाँ पर कहा हर इल्म वाले के ऊपर इल्म वाला है, जो बेहतरीन और अलीम तो अल्लाह सुबहान ताला है, जिसने ये बेहतरीन तदबीर करके यूसुफ अलैहि सलाम, मतलब कोई शक भी नहीं हुआ और यूसुफ अलैहि सलाम के पास उनके भाई भी रुक गए, सुभान अल्लाह। रिपीट करें, 76 में आया, और इससे पहले की शायद आयत में आया था, जू आया था, जा भी आता है, जी भी आता है, जू भी आता है, तीनों तीनों का मतलब होगा वाला, और उलू का मतलब भी उलू उली उला, इसका भी मतलब होता है वाला, उलू उला उली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आयत नंबर 77, अकुल लहू मिन कब्ल, आयत नंबर 77, कौलू उन सब ने कहा, इन यसरिक, अगर यसरिक उसने चोरी की है, किसने, बिन्यामीन ने, फकद, तो बेशक, सरका अकुन, तो चोरी की थी भाई ने उसके, यानी यूसुफ अलैहि सलाम ने भी चोरी की थी, तो ये कोई नई बात नहीं है, तो इनके खून में ही शामिल है ना, उज़ु बिल्ला, मिन कबलू इससे पहले, का असर रहा यूसुफा, फिर असर रस सिर कहा जाता है छुपाने को, राज रखने को, फिर राज रखा, छुपा लिया उसको, उस बात को, यूसुफा, यूसुफ अलैहि सलाम ने, फी नफ्सी ही, अपने नफ्स में जब्त कर लिया ना, यूसुफ अलैहि सलाम को उनके मुंह पे कह रहे कि वो भी चोर थे, फी नफ्सी अपने नफ्स में, वलम युब्दिहा लहुम, और नहीं जाहिर किया उसे उनके लिए, उनके सामने। हाँ अभी अभी एक्सप्लेन करते हैं ना, आई विल एक्सप्लेन इंशाल्लाह। उन सब ने कहा कि अगर चोरी की है तो बेशक इसने चोरी की है, बिन्यामीन ने, तो बेशक चोरी की थी भाई ने उसके यानी बिन्यामीन के भाई ने भी चोरी की थी इससे पहले, पर असर रहा, फिर छुपा लिया उसको यूसुफ अलैहि सलाम ने अपने नफ्स में, अपने अंदर, अपने दिल में, वलम युग्दील हा लहुम, और नहीं जाहिर किया उसे उनके सामने, उनके लिए या उनके सामने, कौला अंतुम शर्रुन मकानन, और क्या कहा दिल में, काला कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने, अंतुम तुम ही शर्रुन मकानन, बुरे ठिकाने पर हो, बुरी जगह पर हो, वल्लाहु आलमु बिमा तसिफून, और अल्लाह ज्यादा बेहतर जानता है उसको जो तुम क्या करते हो, डर रहे हो, जो बातें तुम यूसुफ अलैहि सलाम के खिलाफ कर रहे हो। उन सब ने कहा कि अगर इन्होंने चोरी की है बिन्यामीन ने, तो उनके भाई ने भी चोरी की थी इससे पहले, और छुपा लिया यूसुफ अलैहि सलाम ने अपने नफ्स में उस बात को, नहीं जाहिर किया उसको उनके लिए, और कहा कि तुम ही बुरे ठिकाने पर हो और बुरे मकान पर हो, यानी बुरी जगह पर हो, और अल्लाह ज्यादा जानता है जो तुम कर रहे हो। अब इन्होंने क्या कहा, जैसे यूसुफ अलैहि सलाम ने देखा कि
बिन्यामीन के हाथ में वो मतलब उसके उनके सामान में निकल आया। तो ये फौरन से अपनी पाकबाजी दिखाने के लिए क्या कह रहे हैं, अरे कौन सी नई बात है, इनके भाई भी तो चोरी करते थे बचपन में, तो कोई बड़ी बात नहीं है, इन्होंने चोरी की होगी। मतलब एक एक इंसान को क्या चाहिए, इनके देखा कितने खफीफ लहजे थे इनके, कितने हल्के लोग थे, कितने कमजोर थे, कि वो भाई तो तुम्हारे थे, वो तो गैर थे ना, तुम्हें नहीं पता ये यूसुफ अलैहिस्सलाम तुम्हारे रिश्तेदार है, अभी तो गैर ही है ना, तुम उनकी बात को छुपा सकते थे, लेकिन क्या कह रहे हैं कि नहीं इनके भाई ने की होगी चोरी, अब तुम्हारे सगे नहीं है सौतेले तो है ही तो तुम्हारे ही भाई, तो क्या कह रहे हैं इनके सामने कि हाँ भाई कोई बड़ी बात नहीं है, इनके भाई ने भी बचपन में चोरी की थी तो इसीलिए ये भी चोरी कर सकते हैं, कोई वो नहीं है। और यूसुफ अलैहि सलाम उस बात को पी गए, इतना बड़ा ना, वरना वो इतना आली जर्फ शख्स है, वो वहां पर खड़ा है, किस पोस्ट पे है वो, और चाहते तो अभी इनके सर कलम करवा दिए जाते, लेकिन वो सारा कुछ जब्त कर गए, छुपा लिया अपने नफ्स में और कहा तुम बुरे ठिकाने पर, तुम बुरी जगह पर हो, तुम जो कर रहे हो तुम्हें खबर नहीं है कि तुम क्या क्या अपने लिए गढ़ रहे हो, क्या क्या चीजें कर रहे हो। अल्लाह सुबहान व तआला बखूबी जानता है कि जो बातें तुम करते हो, जो झूठ तुम करते हो, अल्लाह उससे बखूबी वाकिफ है। अच्छा, इसकी जो सनदें हैं मिलती हैं कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कौन सी चोरियां की थी, तो ऐसी कोई सही सनद नहीं मिलती किसी भी हदीस से, लेकिन एक जगह ऐसा आता है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने किसी दादा या परदादा का गोल्ड का बुत चुराया था, सोने का बुत चुराया था, उसको तोड़ दिया, तो वो चोरी का इन लोगों ने तस्करा किया कि हाँ भाई बचपन में भी चोरी की थी तो ये भी कर सकते हैं चोरी। तो यहाँ पर ये फिर से इनके ऊपर इल्जाम लगा रहे और अपने आप को बहुत पाकबाज बयान करते हैं। लोग क्या करते हैं ना, जब अपने आप को साफ करना होता है ना तो दूसरों पर इल्जाम लगाते हैं, तो ये वही कर रहे थे कि अपने आप को क्लियर करना है तो दूसरों के ऊपर बहुतान लगा रहे। चलिए रिपीट करें। इन्ना नराक मिनल मुहसिनीन। क़ालू, उन सब ने कहा, या अय्युहल अजीज, ए अजीज, ए अजीज मिस्र यूसुफ अलैहि सलाम को कह रहे हैं, ए अजीज, इन्ना लहू अबन शेखन, इन्ना बेशक लहू उनके लिए या उनके अबन बाबा उनके वालिद, शेखन बहुत बूढ़े हैं, ज़ईफ हैं, कबीरन बहुत ज्यादा, शेखन कबीरन बहुत ज्यादा बूढ़े हैं, फखुज तो ले लो, तो रोक लो, अहदना हम में से किसी एक को, मकाना हूँ उसकी जगह, उनके रिप्लेसमेंट में हमें किसी एक को रोक लिया जाए, इन्ना बेशक हम नरों का, हम देखते हैं आपको, मिनल मुहसिनीन, बड़ा नेकोकार, बड़ा मुहसिन। उन सब भाइयों ने कहा, उन दस भाइयों ने कहा, बेशक उनके बाप उनके वालिद बहुत ज्यादा बूढ़े हैं, तो रोक उनकी जगह, बेशक हम मोहसिन हैं, करने वाले नेको हैं, कि क्योंकि वादा करके आए थे, कसम उठा कर आए थे, अल्लाह को हाजिर नाजिर है। अब क्या हुआ कि लेकिन अब किस मुंह से मतलब फेस करते हैं खालिद को, तो क्या मोहसिन देखते हैं, अब तो हर मामले में हमारे क्या है, जगह इनकी जगह ले। चले रिपीट। हम अखजा रोक लें, इल्ला सिवाय मन वजदना, जिस पाया है ना हमने वजदा पाया, जिसके पास हमारा सामान, इन दहू उसके पास, कहेंगे कि हम किसी और की सजा किसी और को दे दें। कहा यूसुफ अलैहि सलाम ने, पाया हमने हमारा सामान पास,
बता जालिम हो जाएंगे। फिर जब इसी असू वो सब मायूस हो गए, मतलब बहुत आर्ग्यूमेंट करने के लिए, इसमें मशवरा करने के लिए, बोला कहा कभी उनके बड़े ने, इन सबसे बड़े भाई, कहा अल्लाह क्या नहीं तालमु, तुम सब जानते अन्ना के अबा कुम दिया था तुमसे का जानकर वो मिन मौसले मा फर्रतुम फी यूसुफा, तुमने तदबीर की थी, मा फर्रतुम जो कोताही की थी, फर्रता मतलब कोताही करना, मिन कबलू इससे पहले मा जो फर्रतुम तुम कोताही की, फर्गिस नहीं अब रहा, अलिफ मैं बरहा हिलूंगा, अल अर्दा जमीन से नहीं मैं टलने वाला जमीन से, हत्ता यहाँ तक के या जनाली अभी के कोई हुक्म दे दे मेरे लिए मेरे बाप, औ यहकुम अल्लाह ली या कोई हुक्म दे दे मेरे लिए, और वो तो बेहतरीन हुक्म देने वाला है। यूसुफ अलैहिस्सलाम आयत नंबर 79 अल्लाह की हम पकड़ लें उसे जो हमारे सरत में, तो अलबत्ता जालिम हो जाएंगे। फिर जब वो सब मान वो अकेले में गए सरगोशी करने के लिए, डिस्कशन करने के लिए, औला कहा कबीरहुम उनके बड़े भाई ने, क्या नहीं तालमु तुम सब जानते के तुम्हारे बाप बेशक अखस किया था उन्होंने तुमसे मौसिकन पक्का वादा, मिन अल्लाह अल्लाह को अल्लाह के लिए, मिन कबलू से पहले तुमने कोताही की थी, फिर यूसुफा यूसुफ अलैहि सलाम के बारे में, फलन अबरहु तो अबरहु से यहाँ तक के हुक्म दे दे मैं मेरा बाप के लिए या वकीमीन, और वो वही बेहतरीन फैसला फरमाने वाला है। अब इन्होंने बहुत बहुत सारा कुछ यूसुफ अलैहि सलाम ने कहा नहीं हम सजा भी उसी को देंगे, अगर हम किसी और को सजा दे दें तो हम ही जालिम हो जाएंगे, यानी इंसाफ फिर कहाँ रहा, क्या हम किसी और की सजा किसी और को दे तो हम ऐसा जुल्म तो नहीं कर सकते कि किसी और की सजा किसी और को देंगे, तो हम ऐसा नहीं करने वाले। जब ये पूरी तरह से बहुत रिक्वेस्ट साइड में खड़े होकर कोने में जाकर आपस में डिस्कशन करते हैं कि अब क्या मसला, क्या निकाला जाए, क्या इसका रास्ता निकाला जाए। अब हम वालिद को तो अपना चेहरा नहीं दिखा सकते क्योंकि क्या किया था, वादा किया था, अब कैसे जाए। तो उन्होंने उनमें से जो बड़ा था, जो जब ये कत्ल की प्लानिंग कर रहे थे उसके अंदर अभी ठहर हो गए के क्या तुम्हें नहीं पता कि तुमने बाप से वादा करके आए हो, जब तुमने वालिद से वादा किया था वो भी अल्लाह को हाजिर नाजिर जानकर तुमने वादा किया था, तो मैं क्या करूँ, और तुमने ये वादा किस लिए किया था, क्योंकि तुमने जो कोताही यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में की तो अब तो वो यकीनन बिलीव नहीं करेंगे कि ये तुम सच कह रहे हो, भले ये सच है लेकिन अब नहीं वो यकीन करेंगे, तो मैं यहाँ से नहीं जाने वाला, तुम जाओ नौ के नौ, मैं यहाँ से नहीं हिलूंगा, मैं यहीं रहूंगा जब तक के मेरे वालिद कुछ ना कुछ मेरे बारे में हुक्म कर दें या फिर अल्लाह सुबहान तआला मेरे बारे में हुक्म कर दें। तो वो जो थे सबसे बड़े भाई वो वहीं रुके, यानी अल्लाहु अकबर, एक बाप जिसकी तीन औलादों से दूर हो गए ऑल ऑफ सडन, यूसुफ अलैहि सलाम का गम, फिर उसके बाद बिन्यामीन, और फिर तीसरे भाई भी जाने को तैयार हैं, वो कहते मैं भी नहीं जाऊंगा जब तक कि क्या है ये वापस तुम लोग कोई ना कोई मेरे बारे में मेरे वालिद का हुक्म ना ले नहीं लेकर आओगे, मैं भी जमीन से यानी जमीन मिस्र से नहीं हिलूंगा। ठीक है, फिर रिपीट कर रहे हैं।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقني التفكر وتدبر بما يتلوه لساني من كتابك والفهم له والمعرفة بمعانيه والنظر في عجائبه والعمل بذلك ما بقيت إنك على كل شيء قدير اللهم آنس وحشتي في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرني منه ما نسيت وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن وأدخلنا في الجنة بالقرآن اللهم اغفر لنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اهدنا بالقرآن اللهم ارزقنا بالقرآن اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن عمتك ناصيتي بيدك ماض في حكمك عدل في قضائك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب أوزيني أن أشكر نعمتي التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار ربي أوزيني أن أشكر نعمتي التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم آمين يا رب العالمين جزاكم الله خيرا بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بذكره وآياته الحكيمة.